गाइस, कैसे हो सभी लोग। वेलकम बैक टू अनदर नई वीडियो। आज हम लाइन बनाएंगे डबल बैरल। ये किधर भागते हैं बेटे बेटे। मार जाला मेरे को यार, ये तो प्रो बंदा निकला। ना मैं FI रशर है, ये कैसा नाम है। डेजर्ट ईगल का जलवा दिखाएगा। डेजर्ट ईगल गॉड का नहीं पता कैसे की है बेटे। बस गाइस, अपने को ओपी बोलते का। यार ये तो इसने तो हेड पेल दिया यार। गाइस यार ये तो बड़ा तगड़ा मार रहा है मेरे को। कोई बात नहीं, अपने को हम भी तेरे को मिला। अभी साले तेरे को दिखाता है मैं WWM के जलवा। साला तेरे को अभी मैं WWM को जलवा दिखाने का, क्योंकि तू बहुत रहा। गाइस को एरोप्लेन से मारना। गाइस इसका 3-5 करने का बोलती, इसके बाद क्लास स्क्वाड खेलने का बोलती, फिर ओपी भूया करने का बोलती। यस गाइस यार ये तो बड़ा, इसको मैं मार दूंगा। कंगूर बंदे भाई हमें। अबे भाई इसने तो बहुत तगड़ा मारा यार। गाइस ये तो बड़ा खतरनाक प्लेयर निकला है। मैं तो उसको साला नूबड़ा समझा, ये तो बड़ा खतरनाक कंगूर प्लेयर निकला है रे। लगता है UMP निकालनी पड़ेगी आज अबे साला। अब गाइस आपके भाई ने UMP निकाल लिया। अब ये क्या लूंगा। गाइस इसने मार दिया। गाइस मैं मर गया तो वाह। गाइस मर गया, कोई बात नहीं, होते हैं प्रो प्लेयर का आदमी होते हैं। ऊपर हो गया। मर गया। तोबा तोबा तोबा, थारा मुड़ खराब कर दिया। करेक्टर में क्या मिल गया रे। अरे इसको पहनने का देखने का वॉलेट में कुछ है क्या। देखते हैं वॉलेट में कुछ है क्या। देख भाई वो तो हिल गया था ना, वॉलेट में कैसे देखने का। थोड़ा सस्ता इफेक्ट लगाते हैं। अबे गाइस ये तो बड़ा शोर शराबा हो गया। ये तो बड़ा शोर शराबा है यार यहाँ में। गाइस शोर शराबा हो गया।
सारा सब लोग जिनके पास अच्छे अच्छे बंडल नहीं है वो लोग सारे लोग गौर हो यार का बंडल निकाल के अपने आप को ओपी समझ है ना। ये तो आप में से 99.9% लोगों को पता ही होगा। कैसी लगी डबल किल ट्रिपल किल? भाई आपके भाई ने 1v4 क्रॉस करके दिखा दिया। गाइस मजाक कर रही है तो बच्चे कर लेते हैं आज के जमाने में। तो हमारी इज्जत नहीं रही क्योंकि ये तो आजकल बच्चे भी कर रहे हैं। अगर हम भी तो बच्चे हैं बड़े 20 साल के। भाई एक करना गया अब भाई यार अब सालों का चला जाना थाड़ा भाई 1v4 प्लस करके दिखा देगा। कैसी लगी आगे तो आगे कैसी लगी आगे भाई एक मिनट सिद्धि इतनी एचपी कम होगी। इसका क्या करे अब थारा भाई 1v4 कर देता यार। ऐसे ग्रोजा का वो हेड कैसा लगा गाइस ऐसे मैंने उसी बना सी बेस की तो अभी जब मेरे बस ये मैंने कर दिया इन शब्दों में मैंने अभी इनसे बात की ना कुछ गाली टाइप्स को कहते हैं मजाक करते या गाइस मर्दे का नहीं है। देखिए मेरा सस्ता ही फोन कैसा सस्ता साउंड इफेक्ट। हाँ सस्ता साउंड इफेक्ट सस्ता साउंड इफेक्ट बोलते हैं। हाँ सस्ता साउंड इफेक्ट ओम दे दो देखो ना बच्चे भी हैं यहाँ पे। इस बंदे को तो क्लोज रेंज जाके मारने का क्लोज रेंज में मार जाके मारने का तो बहुत मजा। गाइस हमने इनका 0-3 कर दिया है मजा। यस हाँ पाई हाँ किसी चीज की भी सीमा होती है रोजा को फेंकने का भी। पूरी मैया ओम जुमाम जिमाम मिंग मिंग मोंग ताज करते छाती से शस्त्र से पूरी मैया
ओम जी माम बिंग बिंग ओम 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 गन ओपी। बस बच्चे लोग हैं ना, आजकल तो फ्री फायर में बच्चे लोग भी खेलते हैं। ये मेरे को अभी ना मुझे बहुत ज्यादा मार पड़ गई है। Triple kill. Yeah, so OP. OP guys. काश मेरे पास कुछ अच्छी चीज होती। मैं नो ये 32 है। चलो देखते हैं कुछ एक्सचेंज हो सकता है तो सही है। थ्रोन नो इसको करूं भाई, इनका क्यों बसेरा लग गया। गई स्पेशल में हमें ये जो फ्रूट जाना मिलते हैं ना, इसको खोलते कुछ अच्छी चीज़ की वो करते हैं उम्मीद। मिलता नहीं है। ओह डारेगी कोबरा। लड़का लग गया। पाँच समय अनलिमिटेड मिल रहा है यार। वाओ, अब इसमें कुछ अच्छा, इसमें ये गया व्हाट मेरे को ये नया स्केटबोर्ड मिला है। कैसा है, मतलब अपने मेहनत से खरीदा। ये लड़की बनानी चाहिए मेरे को। इसका क्या करेगा थारा भाई? थारा भाई ये मैंने करा बिल्कुल ओपी। तक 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 तक। गाइस बाय बाय।